सो वेलकम बैक टू माय चैनल। हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैं बहुत दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था दोस्तों। एक्चुअली मेरा कुछ पर्सनल प्रॉब्लम हो गया था, इसीलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था। बहुत दिन बाद आज दोस्तों एक वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारे पास एक साउंड बोर आया है। इसका कंपनी का नाम है 24 एनर्जी, ठीक है। तो दोस्तों ये जो है ये ऑन तो होता है, इसमें लाइट भी ग्लो करता है, देख सकते हैं यहाँ पे ग्लो कर रहा है, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं दे रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले इसको हमें टेस्टर की मदद से इसको जो दोस्तों देख सकते था उस टाइम में जो बोला था कि वीडियो का अंदर जो ये जो पीसीबी हमारा जो बोर्ड है, जो हमारा बोर्ड ख़राब था दोस्तों। बाद में हमने जब ये वाला बैटरी निकाल के हमने ये वाला नया बैटरी जब डाला तो देख सकते हैं दोस्तों बोर्ड में पावर आ रहा है। तो दोस्तों मैं अभी आपको ओपन करके इसका ऑन करके भी दिखा सकता हूँ। जैसे ये देखिए दोस्तों बैटरी इसका अंदर में डाल दिया हो। अभी इसको मैं यहाँ से ऑन करता हूँ। देखिए दोस्तों इसका जो स्पीकर भी बेस दे रहा है, इसका लाइट भी ग्लो कर रहा है। अभी ये जो है बैटरी इसको मैं निकाल के पुराना वाला बैटरी लगा रहा हूँ और उसके बाद ये ऑन कर रहा हूँ। देख सकते हो दोस्तों इसका जो लाइट है हल्का सा ग्लो कर रहा है। तो दोस्तों ये वाला जो हमारा सेल था ये डेड हो गया, इसीलिए हमारा स्पीकर जो ख़राब हो गया। तो दोस्तों फटाफट से इसको नया बैटरी लगा देते हैं, उसके बाद कर देते हैं असेंबल। उसके बाद वीडियो करते हैं ख़त्म। और एक बार आप वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो दोस्तों देख सकते हैं इसको हमने पूरा अच्छे से फिटिंग कर लिया है। अभी इसको मैं पेन ड्राइव लगा के आपको एक गीत सुनाऊंगा कि हमारा ये अच्छे से वर्क कर रहा है। देखिए दोस्तों कितना अच्छा बेस दे रहा है। 24 Energy World of Music. Play by USB drive. Saregama Karva Mini Bengali Legends. तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मैं बहुत दिन बाद आज वीडियो डाला हूँ दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल को सपोर्ट करिए एंड लाइक एंड सब्सक्राइब करिए।